वर्षर जेकोसी समय आपण को थंडा हो पारे किंतु शीत किंबा वर्षा ऋतु में थंडा भली समस्या अधिक देखा मिलता है। जदि क्या थंडा भली समस्या थाए तेबे तांको पाखरु थंडा आपण को संक्रमित हो पारे। यह वायु रे संक्रमित होता है, सेथिपाई एथिरु बंचिबा बहुत कष्टकर। थंडा हेबा द्वारा आपण को नाकरु पानी गड़ी थाए एवं संपूर्ण शरीर मुंडटू गुड़ पर्यंत नहीं बिंधिबा आरंभ करिथाए। थंडा अनेक समय आम शरीर में बहुत अधिक बढ़ी जाए जहाँफल आम मुह एवं गोड़ हाथ फुली जाए। यह आम ईसनफुलिया कही था। एमिति स्थिति रे थंडा को दूर करने आपण बहुत सारा औषधर सेवन करिथांती, हेले आपण को सेथिरु सेमिति विशेष किछि फायदा मिली न थाए। थंडा भली एक जंत्रणादायक एवं साधारण रोग को मूलरू शेष करने आयुर्वेद रे अनेक उपचार वर्णित अछि। आज मु आपण को सेमिति एक उपचार विषय रे कहिबी जहाँ आपण को थंडा जनित समस्या को दूर करने सहित ईसनफुलिया को सामान्य करिथाए एवं आपण को शरीर को अनेक प्रकार रोगरू बंचाई थाए। सेथिपाई वीडियोटी को शेष जाए निहाती देखंतु। किंतु ता पूर्व मु आपण माने कहि रखिबी जे आपण माने जे हम चैनल को सब्सक्राइब करनांती तेबे तळे थिबा सब्सक्राइब बटन ऊपर क्लिक करि हम चैनल को सब्सक्राइब कर नियंतु एवं पाखे ଥିବା नोटिफिकेशन बेल ऊपर निहाती क्लिक करंतु। एहा द्वारा हम जो नूतन वीडियो अपलोड करिबु ता नोटिफिकेशन आपण माने प्रथम पाई परिबे एवं हम चैनल माध्यम रे बहु किछि सिखणे जिंस आपण माने सिखिबा को पाइबे। यह को बनया पाए हमको प्रथम सामग्री आवश्यक सुखिला अदा, जहाँ को आम शुंठी कही था। सुखिला अदा आपण को कौन भी पुटुली बनिया दुकान बहुत सहजरे मिल जाव। जदि न मिले तेबे वीडियो तल डिस्क्रिप्शन बॉक्स रे लिंक दे रखी, आपण चाहिए यह को ऑनलाइन लो किनि पारिबे। बंधुगण शुंठी आम स्वास्थ्य पाई केते लाभदायक यह बोध हुए बहुत कम लोक जानिथिबे। सुखिला अदारे शक्तिशाली एंटी इन्फ्लामेटरी गुण मिलता है। शीत एवं वर्षा पाग समय शरीर को गरम रखा सह थंडा एवं फ्लू को दूर करने यह बहुत जनाशुना। शुंठीर प्रयोग पाकस्थली जनित अनेक समस्यार मुक्ति देता है। यह अंतर्नली रे गैस भली समस्या दूर करने बहुत प्रभावशाली अटे। यह शरीर विषाक्त पदार्थ एवं कौन प्रकार संक्रमण को दूर करिबारे सहायता करिथाए। यार सेवन पेटर उत्ताप एवं एसिड को ह्रास करिथाए। यार सेवन द्वारा चर्मर उज्ज्वलता बढ़ी थाए एवं कौन प्रकार दाग को दूर करिबारे सहायता करिथाए। एथिपाई हमको द्वितीय सामग्री आवश्यक पिपली। यह मध्य आपण को कौन भी पुटुली बनिया दुकान बहुत सहजरे मिल जाव। जदि न मिले तेबे वीडियो तल डिस्क्रिप्शन बॉक्स रे लिंक दे रखी, आपण चाहिए यह को ऑनलाइन लो किनि पारिबे। पिपली बा इंग्रजी रे आमे जाहाकू लॉन्ग पेपर कही थाऊ ताहा मध्य आम स्वास्थ्य पाई बहुत अधिक लाभदायक अटे। काश एवं थंडा भली समस्या पाई पिपली एक प्रभावशाली औषधि अटे। पिपली काश को नियंत्रण करे, श्वास को मुक्त करे, वायुपथ को सफा करे, जहाद्वारा रोगी को मुक्त भाव निश्वास नेबारे सुविधा हुए। केवल महू सहित पिपलीर सेवन द्वारा काश एवं थंडारू आपण को तुरंत आराम मिलता है। यह छड़ा पिपली आम शरीर को आहरी अनेक फायदा मिलता है, किंतु आज मु आपण को यार थंडा पाई प्रयोग विषय रे जणैबी। सर्वप्रथम आपण यह को भल भावे गुंड कर दियंतु। देखंतु मु एही दुईटी सामग्री को भल भावे गुंड कर देइछि। एबे आपण एही दुईटी सामग्री को भल भावे मिसई दियंतु। एबे जानिबा यार सेवन विधि विषय रे। जेतेबेले आपण गरम भात खाउछंती सेही समय यार सेवन करंतु। केमिति करिबा को हेबो जानंतु। प्रथमे आपण भात रे देसी गाई घी 1 चामच गोळांतु। तापरे आपण एही चूनर आधा चामच भात रे भल भावे मिसई दियंतु एवं आपण सेही भातर सेवन करंतु। जदि आपण को संपूर्ण भात रे यह गोळाइबा को भल लागे नाही तेबे आपण 1 गुंडा भात रे एही प्रयोग करि पारिबे। प्रथमे सेही 1 गुंडा भात को खाई दियंतु जेउथिरे आपण यह मिसई थिबे। तापरे आपण नॉर्मल भात खांतु। जदि यह भी आपण को भल न लगे तेबे आपण 1 ग्लास पानी रे एही चूर्ण को 1 चामच मिसाई प्रतिदिन सेवन करि पारिबे। एहार केवल 3 दिन सेवन करंतु, देखिबे आपण को भयंकर रु भयंकर थंडा छाड़ी पळेइबो। जदि आपण को ईसनफुलिया बढ़ी जाइछि तेबे एहार सेवन द्वारा ताहा नॉर्मल होई जिवो। प्रसूति परे नवजात शिशुर माँ जेबठू भात खाइबा आरंभ करिबे तेबे से जदि एहार सेवन भात सह करिबे तेबे देखिबे तांको प्रसव वेदना बहु परिमाण रे कमी जिवो। तेबे विलंब न करी एहार निहाती थरे प्रयोग करंतु। जदि वीडियोटी टिके भल लागथाय तेबे गोटे लाइक करंतु एवं एमिति प्रकार वीडियो देखा पाए हम चैनल को सब्सक्राइब करंतु। तेबे बंधुगण आज पाई एतिकी पुणी देखा एक नूतन सुंदर अध्याय सह। धन्यवाद।